नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सीमा बोरा। दोस्तों, आज हम आपको स्नोरिंग यानी खर्राटों की समस्या को दूर करने वाले कुछ लाभकारी अभ्यास बताएंगे। दोस्तों, खर्राटों को लेकर ऐसा माना जाता है कि जब गले का हिस्सा सकरा हो जाता है और ऑक्सीजन उस रास्ते से होकर जाती है तो उसके आसपास के टिश्यू वाइब्रेट करने लगते हैं, जिस कारण खर्राटे आते हैं। दोस्तों, खर्राटे आने की समस्या के कारण हमारे आसपास सोए लोगों की नींद खराब होती है और खर्राटे लेने वाला और खर्राटे झेलने वाला दोनों को इससे परेशानी होती है। दोस्तों, खर्राटों की समस्या को दूर करने के लिए सबसे पहले हम ग्रीवा संचालन का अभ्यास करेंगे। इसे करने के लिए आपने ऐसे ही पद्मासन में बैठ जाते हैं। कमर गर्दन आपने अपनी बिल्कुल सीधी रखते हैं और उसके बाद आपने अपने सिर को ऐसे लेफ्ट राइट करना है। फिर इसके बाद अपने सिर को ऐसे आगे पीछे करते हैं। श्वास अंदर भरते हुए अपने सिर को पीछे करते हैं और श्वास छोड़ते हुए आगे। ऐसे ही इसे 8 से 10 बार अब आगे पीछे कीजिए। इसके बाद अपने सिर को ऐसे गोल गोल घुमाते हैं। ग्रीवा संचालन के अभ्यास को करने से खर्राटों की समस्या दूर होती है। जो लोग कठिन अभ्यासों को प्रैक्टिस ना कर सकें वो इस ग्रीवा संचालन सबसे पहले इस ग्रीवा संचालन के अभ्यास को प्रैक्टिस करें। इसके बाद अपने सिर को ऐसे विपरीत दिशा में गोल गोल घुमाते हैं। फिर धीरे धीरे सेंटर में आ जाते हैं। इसके बाद आप सिंहासन योग को प्रैक्टिस कीजिए। ऐसे ही पद्मासना पर आपने बैठ जाना है। अपने दोनों हाथों को ऐसे रखते हुए आपने बड़ा सा मुंह करते हुए सिंह की भांति दहाड़ करनी है। ऐसे ही इस अभ्यास को 3 या 5 बार प्रैक्टिस कीजिए। हम करेंगे मत्स्यासना। इसे करने के लिए आपने ऐसे पीठ के बल सीधे लेट जाते हैं और अपने दोनों हाथों को ऐसे अपने हिप्स के नीचे से ऐसे रख लेते हैं और अपने सिर को ऐसे मोड़ लेते हैं और आपके दोनों पंजे ऐसे आगे की तरफ तने हुए हों। 30 सेकंड से लेकर 2 मिनट तक ऐसे ही मत्स्यासन योग की पोजीशन पर रहें। यह अभ्यास खर्राटों की समस्या को दूर करने के लिए और स्लीप एपनिया, गले में खराश, गले में संक्रमण, टॉन्सिल्स की समस्या को दूर करने के लिए यह मत्स्यासना योग बहुत लाभकारी अभ्यास होता है। नॉर्मल ब्रीदिंग। फिर ऐसे अपने सिर को सीधा कर लेते हैं। ऐसे ही इस अभ्यास को आप 4 से 5 बार प्रैक्टिस करें। इस मत्स्यासना को आप पद्मासना लगाकर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ऐसे ही पीठ के बल सीधे लेट जाते हैं और अपने राइट पैर को लेफ्ट थाइज के पास और लेफ्ट पैर को उठाकर राइट थाइज के पास ऐसे रख लेते हैं। ऐसे पद्मासना को लगा लेते हैं और अपने सिर को ऐसे मोड़ लेते हैं। अपने दोनों हाथों से ऐसे अपने पैर के अंगूठों को पकड़ लेते हैं और एक आरामदायक अवधि के लिए 30 सेकंड, 2 मिनट, जितनी देर आप इसे होल्ड करके रख सकते हैं होल्ड करके रखें। यह मत्स्यासना थायराइड, पैराथायराइड जैसे रोगों को दूर करने के लिए सबसे बेस्ट अभ्यास होते हैं। फिर धीरे धीरे से प्राइमरी स्टेज में आ जाते हैं। हम नेक्स्ट अभ्यास करेंगे भुजंग आसन। इसे करने के लिए आपने ऐसे पेट के बल सीधे लेट जाते हैं और अपने दोनों हाथों को ऐसे अपने कंधों के पास ऐसे रख लेते हैं। श्वास अंदर बढ़ते हुए अपने शरीर को ऐसे पीछे की तरफ स्ट्रेच करते हैं और श्वास छोड़ते हुए नीचे। ऐसे ही इसे लंबे गहरे श्वास प्रश्वास के साथ पहले मध्यम गति के साथ प्रैक्टिस कीजिए। फिर आप इसे तीव्रता से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। नेक्स्ट अभ्यास करेंगे हलासना। इसे वेरिएशन के साथ प्रैक्टिस करेंगे। इस हलासना को करने से हमारे नाक, कान, गले के समस्त विकार दूर होते हैं। यह गले में संक्रमण, गले में टॉन्सिल्स, खर्राटों जैसी समस्या को दूर करने का सबसे बेस्ट और इजी एक्सरसाइज होती है। सबसे पहले आपने ऐसे पीठ के बल सीधे दोनों हाथों को अपने हिप्स के नीचे से ऐसे रख लेते हैं। श्वास अंदर भरते हुए अपने दोनों पैरों को ऐसे 90 डिग्री के एंगल में ऐसे उठाते हैं। कुछ देर ऐसे ही होल्ड करके रखते हैं।
फिर इसके बाद आपने ऐसे अपने दोनों पैरों को ऐसे ऊपर को उठाते हुए धीरे धीरे ऐसे अपने पैर के पंजों को ऐसे, अपने पंजों को ऐसे जमीन पर स्पर्श करते हैं। 30 सेकंड 2 मिनट ऐसे ही इस हलासना की पोजीशन पर रहते हैं। आपके पंजे ऐसे जमीन को स्पर्श कर रहे हों। इसके बाद इसकी नेक्स्ट वेरिएशन को करने के लिए आपने अपने दोनों पैरों को अपनी फ्लेक्सिबिलिटी और स्ट्रेंथ के अनुसार जितना आप फैला सकते हैं उतना फैला लेते हैं। दोस्तों, जब हम इस अभ्यास को करते हैं तो हमारे गले पर एक प्रेशर पड़ रहा है जो खर्राटों की समस्या को दूर करने का सबसे बेस्ट अभ्यास है। नॉर्मल ब्रीदिंग। इसके बाद आप अपने दोनों पैरों को ऐसे आपस में मिला लेते हैं और धीरे धीरे ऐसे प्राइमरी स्टेज में आ जाते हैं। ऐसे ही हलासना को आप 4 से 5 बार प्रैक्टिस कीजिए।